अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो भाई आज रनिंग का डे 2 है। तो आज भाई इसको नहीं छोड़ना है, आएगा ना तो जाहिर सी बात है साथ ही है। तो आज इसको करवानी है सही वाली रनिंग और एक्सरसाइज पेट की। तो आता है, देखते हैं इसकी आज क्या सूरत हाल है। ये रहा भाई, आ गया है, सुकून से आ रहा है। कितने देंगे आज क्या इरादा है, करेगा नहीं करेगा? चौथा राउंड है, ऑलमोस्ट डन। इतना सोच के आया था मारूंगा 4 राउंड, कंप्लीट हो गया, खत्म। ये मेरा स्टूडेंट है, तेज तेज कर भाई, ये शर्माता है। ये ग्राउंड है, इसके 4 राउंड मारता हूँ। आज अल्हम्दुलिल्लाह 5 मारे, वो एक राउंड लास्ट एक और मारा था। तो यार ये था आज का व्लॉग, भागना भागना और भागना। तो मिलते हैं एक और नए व्लॉग में।